अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी मेरे बहनों ते भराओ, मैं जी खुर्रम अयूब गोंदल एयरफेयर एक्सेसरीज का ओनर। अज मैं तुहाडे सामने जी अपना योलो ब्रांड दे योलेक्स वॉच इसकी अनबॉक्सिंग कर सकदा ते इस दे नाल तुहानू जी एक बड़ा बेहतरीन सारे तुसीं चीज़ां वेख रहे हो योलो दियां, इन्हां विचों तुहानू एक तुहाडी मर्जी के मुताबिक इस दे नाल गिफ्ट भी मिल सकता। इसकी मार्केट प्राइस है जी 21,000 रुपये। ठीक हो गया। बाकी चीज़ों के नाल प्राइस मुख्तलिफ ने, वो फिर जोड़ा भी खुश नसीब उसी का जोड़ा भी परचेज करे तो साढ़े को गिफ्ट जोड़ा वो अलहदा तो मिल सकेगा। कैश ऑन डिलीवरी की भी सर्विस मौजूद ने। आ जाओ जी, थोड़ा जिहा नज़दीक करो जी, असीं अनबॉक्सिंग चेक करो जी। देखो जी, क्या बात है जी, क्या बात है, क्या लेविश जी पैकिंग है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। ए देखो जी, ए जी तुहाडी योलेक्स, क्या बात है जी, क्या कमाल चीज़ है जी। ये देखिए जी, क्या बात है जी, ये है योलो योलेक्स मेटालिक स्ट्रिप्स गोल्डन व्यू। अच्छा जी, इसके साथ है इसका चार्जर। देखते हैं इसमें से क्या क्या निकलता है जी। हाँ जी, ये इसका चार्जर हो गया जी। ये इसकी वारंटी बुक है, इसमें 6 मंथ बैकअप वारंटी आपको मिलती है। कोई भी मसला किसी भी किस्म का हो, ये आपकी कंपनी आपको रिटर्न करके न्यू वॉच जो है ना वो प्रोवाइड करेगी। ये इन तुसी छोटियां वड्डियां करना चाहते हो वो भी नाल मुद्दा दिते है कंपनी, वो तुसी इन छोटा वड्डा भी अपनी मर्जी नाल कर सकते हो अपने कलाई के मुताबिक। ए देखो जी, कितना प्यारा बॉक्स, योलो योलेक्स। ए दे डायल्स ने देखो कितने प्यारे प्यारे डायल्स ने। अच्छा, 3 दिन दी जी अपना बैटरी लाइफ है स्टैंड बाय, उस दे नाल वाटर प्रूफ है। वो तुसी आखो तो तुहानू चैक भी करवा सकने असी, चैक करा दिओ। ए जी साडे कोल है, वेखो है पानी है, ए जी इत्थे रखो, ए वेखो ये अंदर हाथ पा के ठीक है, ऑन करके चेक कराओ अंदर ऑन हो रही जी। ए वेखो, वेरी नाइस। इस तो इलावा जी ये अपना थोड़ा हार्ट रेट है, ब्लड ऑक्सीजन सारी एक्यूरेट चीज़ां जिहड़ियां ने वो बिल्कुल दसदी है। तो इंशाल्लाह जेडे साडे पहले 10 कस्टमर होंगे उन्होंने इस दे नाल जिहड़ा नहीं वो गिफ्ट मिल सीगा। ठीक है, सारे नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल हुण मार्केट च आई है, ये पहला जिहड़ा नहीं वो अनबॉक्सिंग कर रहे हैं असी। इंशाल्लाह बहुत अच्छी वॉच है जी, जेड़ा भी मतलब खरीद सीधा वो इंशाल्लाह याद रख सीधा जी। ठीक है जी, यदि अनबॉक्सिंग कंप्लीट हो गई है तो सारे भैन भरावां ने मेरी तरफों वसलाम। तो इंशाल्लाह ऑर्डर जेड़ा भी करन वो जेड़ा बंदा साढ़े ऑफिस चो आके परचेज कर सीधा G11 मरकज चो साढ़ा ऑफिस है इस्लामाबाद, उन जेड़ा नहीं उसकी मर्जी के मुताबिक गिफ्ट मिल सीधा। बाकी जेड़े कैश ऑन डिलीवरी करन दे वो फिर जो उन्होंने किस्मत नसीब होया वो फिर उन्होंने गिफ्ट उन्होंने घर पहुँच जा सीधा। ठीक हो गया जी सारे भरा, अल्लाह हाफिज़।